अस्सलामुअलैकुम, दिस इज़ आयशा शहबाज एंड वेलकम टू माय चैनल आयशा शबी लाइफस्टाइल। तो कैसे हैं आप लोग? होप के सब ठीक होंगे, मज़े में होंगे। अल्लाह ताला सबको अपनी फैमिलीज़ के साथ अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें और जिसकी जो जो मुश्किलात हैं उनको आसानियों में बदल दें। तो आज की वीडियो की तरफ चलते हैं। आज का टॉपिक बेहद अहम है, ख़ासकर मदर्स के लिए। नौज़ायदा बच्चे, शीर-ख्वार बच्चे अगर सीने की जकड़न, खांसी या फिर जो सीने पर बलगम जम जाता है उस वजह से डिस्टर्ब हैं, मदर्स परेशान हैं, तो उनके लिए ये वीडियो बहुत अहम होने वाली है क्योंकि इन सब प्रॉब्लम्स का आज आपको इस वीडियो में मिलेगा आसान बेहतरीन घरेलू सॉल्यूशन। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो सबसे पहले आपने ले लेना है खालिस सरसों का तेल, मस्टर्ड ऑयल 2 चम्मच, 2 बड़े चम्मच ले लीजिए, 2 टेबलस्पून, और उसमें 2 चुटकी का फूड। इजीली आपको मिल जाता है, पंसार की शॉप से भी मिल जाएगा, किसी भी जनरल स्टोर से मिल सकता है, तो बहुत इजीली अवेलेबल है मार्केट में। का फूड ले लेना है आपने और 2 चुटकी का फूड इस 2 चम्मच सरसों के तेल में आपने मिला लेना है, अच्छे से मिक्स कर लें और इसको आपने कर लेना है नीम गरम। इतना गरम कीजिएगा कि आपका हाथ इजीली इसको बर्दाश्त कर सके, इतना ही गरम करना है आपने, ज़्यादा गरम नहीं करना, ये एहतियात कीजिएगा। और उसके बाद आपने हल्के हाथों से 10 मिनट के लिए बेबी की चेस्ट पर मसाज करना है, बड़े हल्के हाथों से 10 मिनट्स के लिए। चूँकि सर्दियां हैं तो गर्म कमरे में मसाज करें और फिर ऊपर सूती कपड़ा लपेट दें और इंशाल्लाह ताला बच्चों की ये प्रॉब्लम रफू चक्कर हो जाएगी। वो बहुत सुकून महसूस करेंगे, सीने की जकड़न ख़त्म होगी, बलगम का खात्मा होगा, खांसी में अफाका होगा और बच्चे बहुत सुकून महसूस करेंगे। आराम की नींद उन्हें रात में आएगी, जो रात में इस वजह से डिस्टर्बेंस होती है, दिन में परेशानी रहती है मदर्स को, ये आपकी प्रॉब्लम हो जाने वाली है इतने छोटे से तरीके से हल। तो ज़रूर आजमाइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि हमारी गपशप का ये सिलसिला जारी रह सके। मैं आपके लिए लाती रहती हूँ इंफॉर्मेटिव और एंटरटेनिंग वीडियोस। और आप किस तरह की वीडियोस लाइक करते हैं ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा ताकि मैं आपके लिए ऐसी ही वीडियोस लेकर आऊँ। और मुझे रखिएगा दुआ में याद, अपना रखिएगा ढेर सारा ख्याल। तो मैं मिलूँगी अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।